अस्सलाम वालेकुम भाई, कराची की सबसे बड़ी सेल ऑफर लग गई जी। आपको चिकन मिलेगा 350 रुपये में। मेरा कैमरा मैन दिखा है कितना रश लगा हुआ है। देखिए लेडीज़ की भी लाइन लगी हुई है, जेंट्स की भी लाइन लगी हुई है। 350 रुपये में आपको चिकन मिलने वाला है। सबसे बड़ी बात पता है क्या है? बगैर कलेजी पोटा के। जी हाँ, आंखों के सामने चिकन ज़िबा हो रही है। मेरे स्क्रीन पे शॉर्ट चल रहे होंगे। जिंदा मुर्गी मिलने वाली है भाई, कोई मुर्दे सेहत नहीं मिलने वाली। साफ चिकन आपको मिलने वाली है। लोकेशन में बता दूं, अब्दुल्लाबाद सरजानी पे आपको ये ऑफर मिलने वाली है। तो कराची वालों देर नहीं करो, जल्दी हो, 350 वाली ऑफर से फ़ायदा उठाओ।